आपका मैं स्वागत करता हूं अपने इस प्रोग्राम में। और देखिए फ्रेंड्स, आप जो मुझे सम्मान और प्यार दे रहे हैं, मेरी वीडियो को, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर रहे हैं और आप इसे देख रहे हैं, तो आपका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। दूसरी बात यह है कि मैं आपके लिए नया वीडियो लेके आया हूं और इस वीडियो में मैं बात करूंगा एक ऐसी परेशानी जो हर बार हो जाती है। हर बार का मतलब जब भी मौसम परिवर्तन होता है, वेदर जैसे चेंज होता है, वैसी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। क्या प्रॉब्लम होती है? ये जुकाम हो गया, खांसी हो गई, गले में खराश हो गई। आज मैं इसी पे बात करूँगा, है ना। और देखिए, एक बात और कहना चाहूँगा, यदि आप इसी विधि से और भी बीमारियों का समाधान चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूरत है, तो मैं आपको नेक्स्ट जो वीडियो लेके आऊँगा वो लेके आऊँगा, ठीक है। जैसे कि मान ली हार्ट की प्रॉब्लम है, हार्ट प्रॉब्लम है ना, किडनी प्रॉब्लम है ना, आपका बीपी प्रॉब्लम है, बीपी लो या आप कोई भी प्रॉब्लम है, थायराइड की प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है ना, नी प्रॉब्लम है, एनी प्रॉब्लम, तो क्या है कि इसमें विदाउट मेडिसिन ये थेरेपी ऐसी देखिए विश्वास करने योग्य है, क्योंकि हमारी प्राचीन पद्धति है ये, जिसे हम एक्यूप्रेशर थेरेपी बोलते हैं, एक्यूप्रेशर कहते हैं, या एक्यूपंचर, इसमें एक्यूपंचर भी होता है, एक्यूपंचर भी, एक्यूपंचर थेरेपी भी है ना, एक्यूप्रेशर भी है ना। और इलेक्ट्रोपैथी भी लोग इसे कहते हैं, इलेक्ट्रोपैथी के नाम से जानते हैं। तो कई भिन्न भिन्न नाम हैं। और ये थेरेपी आप और हम सब बचपन से देखते आ रहे हैं, बचपन से हर आदमी जानता है, हर व्यक्ति जानता है। कैसे, आपको थोड़ा मैं एग्जांपल देना चाहूँगा। जैसे कि आपको मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया होगा एक आध बार, कि जैसे मान लीजिए हमें हेडेक हुआ, यानी सिर दर्द हुआ, और सिर दर्द हुआ तो हम जब क्या बोलते हैं कि हमारे हमारे सिर को कोई प्रेस कर दे, यानी दबाव दे। तो हमारे सिर को जैसे कोई प्रेस करता है तो क्या होता है, हमें थोड़ा आराम मिलता है। पैर में थकान हो जाती, पैरों में थकान हो जाती है, तो हम कहते हैं कि हमारे पैरों को दबा दे। तो ये क्या है, ये प्रेशर, ये यानी एक्यू प्रेशर। एक्यू माने सुई की नोक के बराबर, एक्यू माने होता है, एक्यू पॉइंट बोलते हैं। एक्यू प्रेशर है सुई की नोक के बराबर प्रेशर देने से, दबाव देने से सुई, एक्यू होता है सुई, है ना, कि तो सुई की नोक के बराबर जहाँ भी प्रेशर हम देते हैं, हमें पता हो कि अमुक जो हमारा शरीर है, अमुक पॉइंट पर दबाव देने से अमुक बीमारी ठीक हो सकती है। तो उसका निदान धीमे धीमे हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एनर्जी का संतुलन है। जैसे मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगा, आप पूरा वीडियो देखें, स्किप ना करें। और दूसरी बात यह है कि मैं आपको बताने वाला हूँ अभी सर्दी, जो जुकाम है, जुकाम की खांसी, सॉरी, सर्दी खांसी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, उसकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूँ, वो भी बिना किसी दवा के, ठीक है। तो जो आप प्रिकॉशन लेते हैं वो लेते रहें, बाकी ये भी आप साथ में अपनाएंगे तो आपको राहत ज़रूर मिलेगी। कभी कभी क्या होता है, हम ऐसी जगह पर होते हैं जहाँ हमें दवा मिल ही नहीं रही है, ठीक है, तो उससे भी हमें राहत मिलेगी। तो सबसे बड़ी बात यह है कि मैं कहने वाला ये था कि हमें एक्यूप्रेशर क्या है, मैं एग्जांपल देने वाला था। जैसे मान लीजिए एक जलाशय है, तालाब है, नदी है, और पानी थमा हुआ है ना, और उसमें आप छोटा सा एक कंकड़ उठा के मार दो, तो उसमें क्या देते हैं आप, लहरें उत्पन्न होती हैं, लहरें उत्पन्न होती हैं और लहरें वहाँ तक जाती हैं, और फिर रुक जाओ, फिर थम जाती हैं, फिर मार दो, फिर लहरें उत्पन्न होती। सेम थिंग हमारी बॉडी में भी जो एनर्जी है वो उसी रूप में वर्क करती है, ठीक है। उस एनर्जी को बैलेंस करते हैं मेडिसिन द्वारा, थेरेपीज़ के द्वारा, आयुर्वेदिक पद्धति के द्वारा, है ना। वो थेरेपी को ही बैलेंस करना है, यानी सॉरी, एनर्जी को बैलेंस करते हैं हम लोग, है ना। तो उसके लिए मैं आपको बताने वाला हूँ क्या, सर्दी, खांसी और जो गले में खराश वगैरह होती है, इसके लिए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि देखो, इसमें आप लोग जो अपना ट्रीटमेंट ले रहे हैं वो लेते रहें, जो और नहीं ले रहे हैं तो कोई बात नहीं है। देखिए, जैसे कि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि सबसे पहली बात तो ये है कि आप एक व्यवस्था रखें कि कहीं से भी आपको ये मिले, इसे हम रोलर बोलते हैं, और हम अपने एक नाम रखा है करेला, आपने मेरे लास्ट वीडियो देखे तो नाम से समझ गए होंगे आप। तो इसको हमें क्या करना है, सुबह शाम अपनी एनर्जी को इसे हम बैलेंस करते हैं, है ना। तो इसको के लिए हम क्या करते हैं, सुबह शाम 2 से 5 मिनट इसको हम कर सकते हैं हाथों पे ऐसे, है ना। इसमें जो आप जो देख रहे हैं ये नुकीला है, और ये नुकीलापन क्यों है कि हमारे जो एक्यूपमेंट होते हैं वो उनको भी प्रेस करता है। आपने सामान्य बात सुनी होगी कि जैसे हम क्लैपिंग करते हैं, ताली बजाते हैं, तो ताली बजाने से हमारी एनर्जी बैलेंस होती है।
आप जैसा बीपी कंट्रोल होता है। जनरल लोग कहते हैं सभाओं जो मीटिंग्स वगैरह होती हैं उन तालियां लोग बजवाते हैं, जो भागवत होती है सब ताली बजवाते हैं। ताली बजाने के पीछे रीजन क्या है? देखो हमारी जो पूजा पद्धति भी है वो कैसी है, वो भी कहीं ना कहीं उसके पीछे साइंटिफिक कॉज है ना। वो भी ऐसी नहीं है हमारे यहाँ चाहे घंटी की बात करें या ताली की बात करें, है ना, ताली थाली जैसे कि अभी इसमें लॉकडाउन में हुआ था ना, तो खैर वो अलग चीज़ थी, वो प्रोत्साहन के लिए थी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जैसे हमारे यहाँ बोलते हैं, आपको बताना चाहूँगा हमारे यहाँ पीपल का जो वृक्ष है, पीपल का पेड़ है, उसकी हम पूजा करते हैं। तो उसके पीछे रीज़न क्या है कि उस पर देवता निवास करते हैं, अच्छी बात एक थिंग ये भी है। लेकिन दूसरी ये है कि वो बहुत ऐसा पेड़ है, ऐसा वृक्ष है ना, जो हमको सबको बहुत बड़ी पॉजिटिव एनर्जी देता है, और एकमात्र पौधा है जो हमें 24 आवर ऑक्सीजन देता है। समझ रहे? इसलिए हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसको हमें अपने रिलेशन से इसे करना है, जैसे सुबह शाम कहीं मिल जाए तो ले लें। दूसरा क्या करना है, एक रिंग मैं आपको हमेशा बताता हूँ, ठीक है, ये रिंग लेनी है और ये हमें उंगली में मसाज करनी है, ठीक है। लेकिन अभी रुके ना, जो मैं आपको बताने वाला हूँ गले के प्रॉब्लम, खांसी की, सर्दी की, गले खराब के पीछे गला खराब हो जाता है उसके लिए, है ना, तो उसके लिए मैं वो तो बताने वाला हूँ जुकाम के लिए, तो वो आप रुके रहें, उसके लिए मैं आपको बताऊँगा स्पेशल, ठीक है। और दूसरा ये है, ये हमारे ये पीछे पॉइंट्स होते हैं बैक साइड के, ठीक है, तो उनके लिए ये होता है, इसे प्रेस करते हैं ऐसे, आप ऐसे देख रहे होंगे, ठीक है। तो और ये थंब होता है, आप ये देख रहे होंगे, तो इसको हमें ऐसे प्रेस करना होता है, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपको पता है, जानते हैं या नहीं जानते हैं, नॉन या अननॉन, पता है या नहीं पता है, तो भी आपकी सारी एनर्जी बैलेंस रहेगी। जिस प्रकार से हम व्यायाम करते हैं, योगा करते हैं, डॉक्टर की सलाह से करते हैं, कभी कभी जब बीमारी हो जाते हैं, नहीं तो हम जो समझते हैं तो ऐसे ही कर सकते हैं, तो ऐसे ही ये है, ठीक है। तो आपको ये बताना चाहूँगा कि देखिए, आप तो मैं हमेशा ये बताता हूँ, ये जो हमारे पॉइंट्स हैं आपको दिख रहे होंगे, ठीक है, ये तो ये क्या है, हमारी बॉडी में जो सारे पॉइंट्स हैं उनका जो कहाँ पर कौन सा स्थापित है उसका वो सारा दिखाया है। अब हम बात करते हैं सर्दी, खांसी और गले खराब के लिए हमें क्या करना है। आप देख रहे हो ये थंब है, इस थंब में यहाँ पर ये देखिए आप, ये पॉइंट है एक, यहाँ पर, यहाँ क्या करना है आपको, यहाँ पर दोनों जॉइंट्स हैं, इन जॉइंट पर आपको मेथी के दाने लेकर के और उनकी पट्टी बना करके यहाँ बांधनी है। टेप ले लें, टेप पे दाने चिपका लें, चिपक जाएंगे जैसे प्लेट में रख करके, और यहाँ पर पेस्ट कर लें, एक यहाँ पेस्ट कर लें, सुबह बांध लें, शाम खोल दें, शाम बांध लें, सुबह खोल दें, ठीक है। तो इससे आपको डेफिनेटली, चाहे आपको खांसी है या गले में खराश है, ठीक है, तो ये दोनों जोड़ आपके लिए काम करेंगे। और यहाँ पर आप प्रेस करते रहिए, यहाँ पर, ठीक है। तो ये जो ऐसा उपचार है, लग रहा है आपको सामान्य, सरल लग रहा है देखने में, लेकिन विशेष है, ये खास है। खास का मतलब ये है कि आपको राहत देगा। क्यों देगा? क्योंकि प्रकृति ने हमारे हाथों पर उसकी जो गला है, गले की जो प्रतिरूप है, उसके हमारे यहाँ उनका जो पॉइंट्स हैं, उनके जो एक्यू प्रेशर पॉइंट्स हैं, बिंदु हैं, वो यहाँ पर स्थापित कर दी है। जुकाम की प्रॉब्लम तो ये यहाँ पर आप प्रेस करना है आपको, यहाँ पर, यहाँ पर ये जो बिंदु देख रहे हैं यहाँ पर आपको प्रेस करना है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपको डेफिनेटली लाभ मिलेगा। और दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसे लगते हैं आप कमेंट करके तो मुझे ज़रूर बताएं। और दूसरी बात भी मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप और इस विधि के द्वारा, इस विधि के बारे में जानना चाहते हैं, तो मैं इस पर भी वीडियो लेकर सकता हूँ। एक्यूप्रेशर क्या है, इसे क्या क्या, क्यों इसे बनाना चाहिए, इसको कैसे करना है। दूसरी बात करना चाहूँगा कि आप जो भी जब भी इसे करें तो खाली पेट करें, ठीक है। खाली पेट ही आपको मतलब पैसा देना है, ठीक है। और मेथी पट्टी शाम को बांधनी है, गीली होनी चाहिए वो। और मेथी दाने सूखे हुए होने चाहिए, सूखे दाने बाजार में मिल जाए, मेथी दाने जो बीज आते हैं सूखे हुए बांधने, ड्राई, ठीक है, उन्हें भिगोना नहीं है, ठीक है। और ना ही से खाना है, बस बांधनी है। लेकिन ये ध्यान रखें कि जो आज बांधी वो कल नहीं बांधेंगे। कब तक बांधनी है? जब तक वो ठीक ना हो। किसी को 4 दिन में आराम मिल जाता है, 2 दिन में आराम मिल जाता है, 3 दिन में आराम मिल जाता है, किसी को 8 दिन मिल जाता है, 15 दिन में, वो डिपेंड करता है कि आपका
इम्यून सिस्टम कैसा है। और दूसरी बात करना चाहूँ, इम्यून सिस्टम को अच्छा करने के लिए आप जो कर सकते हैं वो आप करते रहें, ठीक है। तो आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो। थैंक यू।